अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल वीडियो या स्किल्स। सो गाइस, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है खैरियत से होंगे और आप लोग की दुआओं से अल्हम्दुलिल्लाह गाइस मैं भी खैरियत से हूँ। सो व्यूअर्स, आज की वीडियो में मैं आप लोगों के लिए बहुत ही प्यारे, यूनिक, लेटेस्ट और अमेजिंग से बॉडीकॉन ड्रेस डिज़ाइन लाई हूँ, जो कि आप लोग को ये बॉडीकॉन पेंसिल ड्रेसेस डिज़ाइन आइडियाज़ बहुत खूबसूरत लगेंगे। काफ़ी लेटेस्ट डिज़ाइन हैं, काफ़ी लेटेस्ट आइडियाज़ हैं और बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही डिसेंट और बहुत ही यूनिक से बॉडीकॉन ड्रेसेस हैं। एंड आई होप सो आप लोगों को भी बॉडीकॉन ड्रेसेस डिज़ाइन आइडियाज़ बहुत खूबसूरत लगेंगे और बहुत ज़्यादा अमेजिंग लगेंगे। काफ़ी क्लासी और आउटस्टैंडिंग ये डिज़ाइन है, बॉडीकॉन ड्रेसेस हैं। एंड आई होप सो आप लोगों को भी ये डिज़ाइन आइडियाज़ बहुत प्यारे लगेंगे। अगर आप लोग चैनल पर न्यू हैं और आप लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाइस सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें, ताकि मैं आप लोगों के लिए वैसे ही खूबसूरत, यूनिक, लेटेस्ट और अमेजिंग से बॉडीकॉन ड्रेसेस, बॉडीकॉन आइडिया ला सकूँगी। आप लोग देख सकेंगे और इन्जॉय कर सकेंगे। ये काफ़ी लेटेस्ट और काफ़ी यूनिक से बॉडीकॉन ड्रेसेस डिज़ाइन हैं। उसके अलावा आप लोगों को मेरे चैनल पे और भी बॉडीकॉन ड्रेसेस डिज़ाइन से रिलेटेड वीडियोस अवेलेबल मिलेंगी। साथ में हम लोग को स्केटर्स डिज़ाइन और इसके अलावा आप लोगों को बॉडीकॉन ड्रेसेस, आप लोगों को स्कर्ट्स डिज़ाइन, स्केटर्स डिज़ाइन और भी बहुत सारी वीडियोस ड्रेसेस डिज़ाइन आइडियाज़ अवेलेबल मिलेंगे मेरे चैनल पे, जो कि आप लोगों को बहुत खूबसूरत लगेंगे, बहुत ज़्यादा अमेजिंग लगेंगे और बहुत ज़्यादा यूनिक लगेंगे। तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियोस को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, ताकि मैं आप लोगों के लिए वैसे ही खूबसूरत, यूनिक, लेटेस्ट और अमेजिंग से बॉडीकॉन ड्रेसेस, बॉडीकॉन आइडियाज़ ला सकूँगी। आप लोग देख सकेंगे और आप लोग को ये डिज़ाइन आइडिया बहुत प्यारे लगेंगे। और आप लोगों को गाइस ये बॉडीकॉन ड्रेस डिज़ाइन आइडियाज़ बहुत प्यारे लगेंगे। काफ़ी यूनिक से कलर्स भी आप लोगों को इसमें नज़र आएंगे और साथ में ही आप लोगों को बहुत ही प्यारे नेक डिज़ाइन और स्लीव्स डिज़ाइन भी नज़र आएंगे। आप लोग इनकी और वीडियोस देख सकते हैं चैनल पर और आप लोगों के डिज़ाइन आइडियाज़ बहुत प्यारे लगेंगे। और मैं कोशिश करूँगी कि आप लोगों के लिए और भी बहुत प्यारे, यूनिक, लेटेस्ट और अमेजिंग से बॉडीकॉन ड्रेस डिज़ाइन आइडियाज़ ला सकूँ, ताकि आप लोग देख सकें और इन्जॉय कर सकें। सब ने बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा, दुआ में बहुत ज़्यादा याद रखिएगा। चैनल को ऐसे ही सपोर्ट कीजिएगा जैसे आप लोग सपोर्ट करते हैं और आप लोग ऐसे ही वीडियोस को लाइक करें। चैनल पर न्यू है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ में बेल आइकन को क्लिक कीजिएगा और ऑल का बटन ज़रूर क्लिक कीजिएगा, ताकि मैं आप लोगों के लिए खूबसूरत से बॉडीकॉन ड्रेसेस डिज़ाइन आइडियाज़ ला सकूँ, ताकि आप लोग देख सकेंगे, एंजॉय कर सकेंगे और आप लोगों को डिज़ाइन आइडियाज़ बहुत प्यारे लगेंगे। उम्मीद करूँगी कि ये वीडियो आप लोगों को बहुत अच्छी लगी होगी और आप लोग एंड तक फॉलो ज़रूर करिएगा वीडियो को और मुझे ज़रूर बताइएगा कि ये वीडियो आप लोगों को कैसी लगी, ताकि मैं आप लोगों के लिए और भी बहुत सारे वीडियोस आइडियाज़ डिज़ाइन ला सकूँगी। आप लोग देख सकेंगे, एंजॉय कर सकेंगे और आप लोगों को ये डिज़ाइन आइडियाज़ बहुत प्यारे लगेंगे। सो कीप सपोर्टिंग माई चैनल, कीप वॉचिंग माई वीडियोज़। अपना ख्याल रखें और दुआ में याद रखें। और इसके अलावा बहुत सारी और भी वीडियोस डिज़ाइन आइडियाज़ आप लोगों के लिए लाने की कोशिश करूँगी, जो कि आप लोग देख सकेंगे और आप लोगों को ये डिज़ाइन आइडियाज़ बहुत प्यारे लगेंगे। सो कीप सपोर्टिंग माई चैनल, कीप वॉचिंग माई वीडियोज़ और अपना ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। डिफरेंट डिज़ाइनिंग के साथ, आइडियाज़ के साथ हाज़िर होंगी और आप लोगों के लिए गाइस प्यारे प्यारे लेटेस्ट डिज़ाइन भी लाने की कोशिश करूँगी। सो टेक केयर ऑफ़ योरसेल्फ, थिंक पॉजिटिव, बी पॉजिटिव। अपना ख्याल रखिएगा, दुआ में ऐसे ही याद रखिएगा। टेक केयर, अल्लाह हाफ़िज़ गाइस।